نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى ال سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصلوا عليه. دنیا بھر میں جہاں جہاں اے آر وائی کیو ٹی وی پر ہمارا یہ پروگرام تعلیمات حج دیکھا جا رہا ہے ان تمام ناظرین کی خدمت میں اور جتنی سماعتیں اس وقت مجھے سماعت کر رہے ہیں ان تمام کی خدمت میں سیدہ زینب کی جانب سے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جناب جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ حج کی خصوصی ٹرانسمیشن جاری و ساری ہے اور اسی کا ایک حصہ تعلیمات حج جو بالکل بالخصوص خواتین کے لیے اس پروگرام کو مرتب کیا گیا ہے اور ابتدائی پروگرام سے ہم گفتگو کر رہے ہیں حج کے مناسک کے حوالے سے. حج کے حوالے سے ہم نے بات کی کہ حج کی کیا اہمیت ہے, حرم کعبہ کی فضیلت کے اعتبار سے بات کی اور جتنے اعمال افعال اس وقت کیے جاتے ہیں ان تمام کا ذکر بہت ہی محبت اور عقیدت کے ساتھ کیا جا رہا ہے. گزشتہ پروگرامز میں ہم نے وقوف عرفہ کی بھی بات کی, عرفات کے میدان کی بات کی, مدینہ کی حسین وادیوں کی بات کی, شہر مکہ کی بات کی, مسجد نبوی کی بات ہم نے کی اور یہ وہ تمام ذکر ہیں یقیناً جو ہمارے دلوں کو بہت زیادہ معطر کرتے ہیں اور یقیناً ہمارے دل میں اور ہمارے اندر جو ایسا جذبہ پیدا ہوتا ہے اور مزید یہ لگن پیدا ہوتی ہے اور مزید خشوع و خضوع کے ساتھ انکساری کے ساتھ پروردگار عالم کے حضور ہم یہ دعا مانگتے ہیں کہ پروردگار کسی طرح سے ہمیں بھی ان فضاؤں میں جانے کا موقع مل جائے. اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا کرتی ہوں کہ پروردگار ہم سب کو بآدب حاضری نصیب فرمائے اور ہم بھی کعبۃ اللہ کا اسی طرح سے طواف کریں. لبیک اللہم لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمت لک والملک کی صدائیں بلند کرنے والوں میں اللہ تعالی ہمیں بھی شامل فرمائے. کہ کسی شاعر نے کیا خوب کہا کہ یہ کون سر سے کفن لپیٹے چلا ہے الفت کے راستے پر. یہ محبت کا راستہ ہی تو ہے کہ یہ کون سر سے کفن لپیٹے چلا ہے الفت کے راستے پر کہ فرشتے حیرت سے تک رہے ہیں یہ کون زی احترام آیا. تو وہاں جا کر تو ہر ایک کا مقدر سمر جاتا ہے, ہر ایک کا مقدر ایسا سمرتا ہے اور ہر شخص یکساں حیثیت پر آ جاتا ہے. آج انشاءاللہ تعالی جیسا کہ گزشتہ پروگرام میں ہم نے مزدلفہ کی بات کی اور وہیں سے جو کنکریاں سمیٹنے کا سلسلہ جاری ہوتا ہے اور اس کے بعد شیطان کو کنکریاں ماری جاتی ہیں, یعنی رمی کا جو عمل ہے وہ کیا ہے, وہ کیسے کیا جاتا ہے, اس کی کیا فضیلت ہے, اس کے کیا افادیت ہے, اس حوالے سے انشاءاللہ تعالی آج کے پروگرام میں گفتگو کی جائے گی. بہت پیارا موضوع ہے, ضرور دیکھیے گا آخر اس پروگرام کو آخر تک ضرور دیکھیے گا, انشاءاللہ تعالی آپ کو بہت کچھ اس میں جاننے کو سمجھنے کو ملے گا. ہمارے آج کے جو پینل میں جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ بہت بہترین جو مہمان شخصیات ہمارے پینل میں ہمیشہ ہی موجود ہوا کرتی ہیں, لیکن آج کے جو پینل میں میں یقیناً اپنے محبت کے ساتھ ان کا ضرور تعارف کرواؤں گی. اور کیا میں تعارف کرواؤں, کیونکہ مجھے ان سے ذاتی طور پر ویسے بھی بہت انسیت ہے, بہت لگاؤ ہے, بہت نپے تلے الفاظ کے ساتھ اختصار کے ساتھ لیکن جامع گفتگو کرتی ہیں. ان کا یہ خاصہ ہے محترمہ ارم ضیاء صاحبہ تشریف فرما ہے, خوش آمدید کہتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ, تعلیمات حج میں خوش آمدید آپ کو کہتے ہیں. ان کے ساتھ جو شخصیت تشریف رکھتی ہیں بہت ہی کم عمری میں اللہ تعالیٰ نے اتنا علم ان کو عطا کیا, یہ بڑی سعادت کی بات ہے, اس لیے مجھے بہت رشک بھی آتا ہے اور میں دعا کرتی ہوں کہ اللہ تعالیٰ مجھے بھی ایسا علم عطا فرمائے. ہمارے ساتھ جہان شاہ موجود ہیں, السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. ان کے ساتھ جو تیسری مہمان شخصیت جو تیسری نشست پر تشریف فرما ہے, بہت ہی اچھا نام اور جس طرح سے ان کا نام شگفتہ ہے اسی طرح سے ان کا چہرہ بھی شگفتہ ہے, اور وہ صرف اور صرف نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم کے نسبت سے اللہ تعالیٰ ان کو اسی طرح سے کھلتا مسکراتا ہنستا مسکراتا رکھے. اور جس طرح جو نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم کا جو عقیدت کے ساتھ اظہار ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کا ان کے اندر ضرور موجود ہے, شگفتہ عمران خوش آمدید کہتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جیسا کہ آپ کے ہم نے گوش گزار کیا, جو موضوع ہے اس کے اعتبار سے بھی انشاءاللہ تعالی آج کے پروگرام میں اس میں گفتگو کی جائے گی, لیکن سب سے پہلے آغاز کرتے ہیں حمدیہ کلام سے, پیش کرنے کی سعادت حاصل کر رہے ہیں شگفتہ. تیری شان نوالو اللہ جل جلالہ اللہ جل
माशाल्लाह बहुत खुश रही है, आबाद रही है। इरम जिया साहिबा, रमी क्या है, किसे कहते हैं, क्या पस मंज़र है, और कुछ इरशाद फरमाइए इस हवाले से। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रमी जमार या रमी हज से मुतालिक इस्लामी एक इस्तिलाह है, और दौरान हज शैतान को कंकरियाँ मारने के अमल को रमी कहा जाता है। रमी अफ़ाल हज में से एक अमल है कि हम 10, 11 और 12 ज़ुलहज्जा को तीन शैतानों को कंकरियाँ मारते हैं, जिसमें जमरे उला, जमरे वस्ता और जमरे उखबा, जो आखिरी शैतान है, वो शामिल हो जाते हैं। और इस तरह से हम हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की सुन्नत की पैरवी करते हैं और उसको हर साल ज़िंदा करते हैं। तो ये तो हमें समझ में आ गया कि रमी है क्या, कि शैतान को कंकरियाँ मारना। अब इसका पसे मंज़र क्या है कि खलील अल्लाह की अगर बात करें हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की, कि इतनी मन्नतों और दुआओं के बाद अल्लाह ताला से एक बेटा पाया, और अल्लाह ताला ने जितनी, अब कोई चीज़ जब कितनी दुआओं से मांगी जाती है तो उससे मोहब्बत भी कितनी शिद्दत की हो जाती है। तो एक दफ़ा तो उस वक्त अल्लाह ताला ने कुर्बानी मांग ली जब शेरखार बच्चे को मक्के की वादी में हुक्म दिया कि हज़रत हाजरा और उनको छोड़ दिया जाए, तो आपने हुक्म इलाही को पूरा किया। अब जब वो इतने बड़े हो गए कि चलने लगे, फिरने लगे, बातें करने लगे, खिलखिलाने लगे, तो अल्लाह ताला ने उनकी कुर्बानी मांग ली।
और यहाँ पे तुम इस्तकामत देखो कि अपने बेटे को लेकर चले क्योंकि हुक्म इलाही को पूरा करना था। तो तीन मुकामात पर शैतान जो था उसने आपके दिल में वसवसे डाले, आपको वहम में मुब्तला किया, आपको उस अमल से रोकना चाहा, आपको हुक्म इलाही को पूरा करने से रोकना चाहा, आपकी इस्तकामत को तोड़ने की कोशिश की। राह खुदा में जो आप चल पड़े थे तो वहाँ उसने रुकावटें खड़ी की, और हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम के कहने पे आपने तीनों मरतबा शैतान को साथ साथ कंकरियाँ मारी, यानी वो तीन मकामात पर, तीन मकामात पर जैसे भी मैंने पहले बताया वो कंकरियाँ उसको मारी। और हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के बजाय अगर हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम जो छोटे बच्चे थे उनको भी, क्योंकि अपने वालिद के साथ थे, उनको भी शैतान ने बहकाया। लेकिन आज के ज़माने में अगर किसी बच्चे को तुम ये बोलो कि तुम्हारे वालिद तुमको ज़िबाह करने ले जा रहे हैं या किसी तकलीफ़ में मुब्तला करने ले जा रहे हैं, तो वो बच्चा या तो वहाँ से भाग जाएगा या कम से कम अपने वालिद से सवाल ज़रूर करेगा। मगर यहाँ हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम का किरदार ये है कि वो अपने वालिद की के मददगार बन गए हैं कि नहीं, हुक्म इलाही है, आप मुझे मत देखिए, आप उसको पूरा कीजिए। और अल्लाह को अपने खलील की, अपने दोस्त की, अपने नबी की ये बात, ये अमल इतना पसंद आया, शैतान को कंकरियां मारने का, उस बहकावे को अपने से दूर करने का, शैतान के वहम का शिकार ना होने का, कि अल्लाह ताला ने इसको मनासे के हज में से एक मतलब अमल बना दिया, अफाल हज में से एक अमल बना दिया। जिसे ठीक है, यहाँ तक तो ये यकीनन हमारी बात बहुत बेहतर अंदाज से हमें समझ आ गई कि रमी क्या है। एक वक्फा है, उसके बाद इंशाल्लाह ताला इस पर मजीद कलाम करेंगे, हाजिर होते हैं इस मुख्तसर से वक्फे के बाद। एक मरतबा फिर आपको खुश आमदीद कहते हैं, और जनाब जैसा कि आप जानते हैं कि हमारा प्रोग्राम तालीमात हज और हज के हवाले से बहुत ही ऐसी मालूमात आप तक पहुंचा रहे हैं यकीनन जो आपके लिए बहुत ज़्यादा अहमियत की हामिल है, जिसे आप बहुत कुछ सीख रहे होंगे। ये जिस तरह से रमी के हवाले से हमारे साथ शरीक गुफ्तगू हैं, बहुत ही प्यारे इस्कॉलर जो यहाँ पर तशरीफ़ रखती हैं, इन्होंने बताया बहुत अच्छे अंदाज से। मैं चाहूँगी कि जहान शाह भी हमारे दरमियान मौजूद हैं। जहान शाह, आपसे मेरा सवाल ये है कि अदायगी हज में रमी की क्या फजीलत और अफजलियत है? अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, अल्हम्दुलिल्लाह हमदुलिल्लाह युहसा अमर बिइबादतिही व नहा अन युसा व उसल्ली व उसल्लम अला रसूलिहिल करीम الصادق الأمين صلى الله عليه وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد पूरी उम्मत الإسلام को यहाँ पर मौजूद लोगों को السلام عليكم ورحمة الله وبركاته। अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में फरमाया है وما خلقت الإنس والجن إلا ليعبدون, कि मैंने इंसान और जिनों को इसलिए पैदा किया है ताकि मेरी इबादत कर सकें। इबादत का जो मतलब है, जहाँ से अब इबादत में दाखिल होते हैं, वो इताअत से शुरू होती है, अल्लाह ताला की फरमा बरदारी से वो बात शुरू होती है। अपने आप को और अपनी ज़िंदगी को अल्लाह के बताए हुए रास्तों के ऊपर चलाना, अल्लाह के हुक्म के मुताबिक उसको चलाना, और अपनी हर अजीज़ चीज़ को, जान इंसान की सबसे ज़्यादा अजीज़ चीज़ होती है, औलाद सबसे ज़्यादा अजीज़ चीज़ होती है, तो इन चीज़ों को अल्लाह की राह पे किस तरीके से कुर्बान कर देना, अल्लाह के भरोसे पे, अल्लाह के भरोसे पे इसको छोड़ देना, ये सब कुछ इबादत में शामिल हो जाता है। रमी की जो अहमियत है वो हमें उस चीज़ की याद दिलाती है, जब भी हम रमी के बारे में, रमी अल जमरात बेसिकली जो जिसके बारे में हम अभी बात कर रहे हैं, वो रमी अल जमारात है कि कंकरियां मारने वाला रमी जो है, तो इसका मतलब भी मैं आपको आगे बताऊंगी कि क्या है। तो इसकी अहमियत इस तरीके से हमें उस अमल की, उस सुन्नत इब्राहिमिया की याद दिलाती है, जो कि मुझसे पहले जो स्कॉलर हैं उन्होंने इस चीज़ को इलाबरेट कर दिया कि इसके पीछे पसे मंजर क्या था। इसकी अहमियत इस तरीके से कि वो उस अजीम फरमा बरदारी की याद दिलाती है कि जो कि उन लोगों के अंदर थी। नबियों की तो शान ही होती है अल्लाह ताला की इताअत और फरमा बरदारी, लेकिन वो इताअत और फरमा बरदारी जो उनकी अहलिया के अंदर थी, जो उनके साहबजादे के अंदर थी, इतनी छोटी सी उम्र में कि जब उनको अल्लाह ताला ये हुक्म पता चला कि उनको ज़िबा करने के लिए ले जाया जा रहा है, और रास्ते में जब तीन बार उनको शैतान बहका रहे हैं, तो वो जिब्रील अलैहिस्सलाम के हुक्म से उनको सात कंकरियां जमीन से उठाते हैं और उनको वो मार देते हैं। तो ये अल्लाह ताला की एक वो कामिल ईमान था उनका, एक कामिल यकीन था इस चीज़ के ऊपर कि हम जहाँ पर जा रहे हैं, जिस राह पे जा रहे हैं, अल्लाह ताला हमें कभी ज़ाया नहीं कर सकते। तो ये एक यकीन उस चीज़ की हमें याद दिलाता है, फिर उस कुर्बानी की याद दिलाता है कि वो औलाद जो इस कदर चाहत के बाद मिली है, उसको अल्लाह की राह में किस तरीके से कुर्बान कर रहे हैं। तो ये इस चीज़ की अहमियत है कि हमको ये रमी का जो अमल है वो इस चीज़ की अहमियत, फजीलत भी इसकी इसी से रिलेटेड है कि अव्वलन तो ये कि रमी अल जमरात का जो
अमल है वो हज के जो अफ़ाल है उनमें वाजिब है, अगर ये अदा नहीं होता तो इस पर फिर दम किया जाता है, ठीक है। तो मतलब ऐसा नहीं है कि अगर ये नहीं होगा तो हज ही नहीं होगा, अगर मिस हो जाता है तो इसमें यह है कि दम हो जाता है, और इसकी फजीलत यही है कि इससे हज मुकम्मल हो जाएगा। हमको हमको जो है वो इस चीज़ से ये इस चीज़ का एहसास होता है कि जो शैतान है वो मर्दूद है, वो रजीम है, रजीम शैतान है, रजीम कहते हैं ना। अब जमरात और रजीम से इस चीज़ का भी है कि रजम भी जो है ना वो उसको कंकर मारने से और उसको मारने से और उसको अल्लाह की रहमत से दूर करने से रिलेट करता है, अऊज़ु बिल्लाह मिनश शैतान रजीम जो हम कहते हैं। तो ये इसी चीज़ से इस चीज़ को मिलाता है, जोड़ता है। तो हमें इस चीज़ से इसकी अहमियत और फजीलत का एहसास होता है कि हमारे दिल में ये बात बैठ जाए कंकरी मारते वक्त कि शैतान के अहमाल से, उनके बहकावे से हमें किस तरीके से दूर रहना है और अल्लाह के कहे के ऊपर किस तरीके से डटे रहना है। बेशक इरमजा साहिबा, रमी का जो अमल है हमारे अकीदे पर किस तरह से असर अंदाज होता है? ज़ैनब, अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं कि बेशक शैतान तुम्हारा खुला दुश्मन है। तो अब ज़ाहिर है इस बात का हमें इल्म है कि शैतान हमारा खुला दुश्मन भी है, शैतान हमारा सबसे बड़ा दुश्मन भी है। हमारा अकीदा तौहीद है कि अल्लाह एक है, उसका कोई शरीक नहीं है। अब हर मुसलमान का जीना मरना सिर्फ और सिर्फ रज़ाए इलाही के लिए होना चाहिए, हर नेक काम सिर्फ और सिर्फ रज़ाए इलाही के लिए होना चाहिए। अगर आप हज़ारों नेकियाँ कर रहे हैं लेकिन नीयत रज़ाए इलाही को पाने की नहीं है तो आपकी हर नेकी जो है वो ज़ाया है। हज जो है वो एक आलमी इज्तिमा है जहाँ पे लाखों मुसलमान रज़ाए इलाही हासिल करने के लिए जमा होते हैं, और जब वो वहाँ पे जमा होते हैं और रमी के वक्त ज़ाहिर शैतान को कंकरियाँ मारते हैं तो उस वक्त ये तरबियत होती है कि अब ज़िंदगी के जिस अमल में जिस फेल में भी शैतान तुमको बहकाएगा, शैतान तुम्हारी राह रोकेगा, शैतान तुमको मजबूर करेगा, तो तुम्हें शैतान से ऐसी ही नफ़रत, ऐसी ही हकारत, ऐसी ही किराहत का मुजाहरा करना है जो तुम रमी के दौरान करते हो जब तुम उसे कंकरियां मारते हो। तो देखो हाजी कितने ज़्यादा उस वक्त जोश व खरोश में होते हैं, उससे नफ़रत कर रहे होते हैं। तो यही तरबियत है कि अब इसी को तुम्हें कायम रखना है, और यही हमारा अकीदा है कि हमें शैतान को अपना सबसे बड़ा दुश्मन समझना है और शैतान से अदावत रखनी है। क्योंकि जब तक हम शैतान से अदावत नहीं रखेंगे हम किसी ना किसी तरीके से उसके शिकंजे में आते रहेंगे, हम कहीं ना कहीं कमजोर होते रहेंगे। प्रैक्टिस भी हो जाती है, बिल्कुल बिल्कुल प्रैक्टिस भी है, आने के बाद भी हम उसी तरह से अपने नफ्स को काबू में रखें और शैतान के बहकावे में ना आए, और हर अमल में इस बात को फर्जियत दें कि हमें सिर्फ अपने रब की रजा हासिल करनी है, और वो सिर्फ उस सूरत में होगी जब हम शैतान को हकीकतन अपना खुला दुश्मन तसव्वुर करेंगे, और यही हमारा अकीदा है। और यहीं पर यह बात ख़त्म नहीं होती, जब हम वापस उस दुनिया से, वो एक अलग दुनिया है ना, जब हम दुनियावी ज़िंदगी में वापस आ जाते हैं, जब हम अपने बच्चों के साथ, अपने रिश्तेदारों के साथ या उसी एनवायरमेंट में जहाँ पर हम रहते थे उसमें वापस आ जाएँ, तो हमें ज़्यादा बहकाने की कोशिश करें, हमारा वापस आके शुरू होता है। क्योंकि वहां तो हम जिस एनवायरमेंट में होते हैं तो सोचो कि ऊपर अल्लाह है, नीचे आप हैं, आप सिर्फ और सिर्फ अल्लाह के लिए हैं। दर हकीकत इस तरबियत के बाद, हर चीज तरबियत के बाद शुरू होती है ना, तो ये तो आपकी इतने दिन में तरबियत हो गई, अब उसके बाद अमली जिंदगी में वापस आकर आपने उस तरबियत से जो सीखा है, उन बुराइयों से किस तरह बचना है, रोका जाए, और उस हिसार को जो आपके गिर्द कायम हो गया है उसको आपको जितने भी हद तक मुमकिन है कायम रखना है, कायम रखना है। बेशक शगुफ्ता इमरान हमारे दरमियान मौजूद है, मैं चाहूंगी कि कलाम भी हम शामिल करते हैं इस हवाले से, कोई ऐसा कलाम जो हमारी रूह को मुअत्तर करते हैं। शगुफ्ता बिस्मिल्लाह। मैनु शौक बदीने जावण दा, मेरे दिल हसरत होर नहीं, मैनु शौक कोई
शक्ल भी नहीं मैनू यार मनाण दा ढंग भी नहीं मेरा इश्क भी रूमी वरगा माशाल्लाह बहुत आबाद रही वहाँ की फ़ज़ाओं में मुअत्तर फ़ज़ाओं में आपने वाकई पहुँचा दिया। और जब भी मदीने का ज़िक्र होता है हरम काबा का ज़िक्र होता है ये ज़िक्र ही ऐसा है कि हर मोमिन का दिल वहाँ पर उस ज़िक्र के लिए तरफ खिंचा चला आता है। और यकीनन अल्लाह की बारगाह में पहले प्रोग्राम से और इस वक्त क्योंकि ये महीना ऐसा है जब हुज्जाज जा रहे होते हैं लोग वहाँ पर मौजूद होते हैं हम स्क्रीन पर वो मनाजिर देख रहे होते हैं तो हमारा दिल मज़ीद वहाँ की तरफ खिंचता है। एक वक्फ़ा हमारे और आपके दरमियान हायल है इस उम्मीद पर वक्फे पर जा रहे हैं कि आप हमारे साथ रहिएगा। प्रोग्राम तालीमात हज में एक मरतबा फिर आपका खैर मकदम है। मैं हूँ आपकी मेज़बान सैयदा ज़ैनब और गुफ्तगू जारी सारी है। रमी के क्या हैसियत है क्या अफादियत है क्या अहमियत है इस हवाले से इस एतबार से गुफ्तगू की जा रही है आज के इस प्रोग्राम में। और हमारे साथ मौजूद है मोहतरमा इरम ज़िया साहिबा हमारे साथ तशरीफ़ फरमा है उनके साथ ही तशरीफ़ रखती हैं जहान शाह साहिबा और शगुफ्ता इमरान साहिबा भी यहाँ पर तशरीफ़ फरमा है। बहुत ही प्यारा कलाम वक्फे पर जाने से कबल बहुत ही अच्छी अदायगी रमी के हवाले से मैं चाहूँगी जहान शाह आपकी जानिब आना चाहूँगी। बहुत इससे कबल भी आपने बहुत प्यारे और मखारिज बहुत अच्छे होते हैं माशाल्लाह आपके। रमी का लफ्ज़ वही की उस वही की भी याद दिलाता है जो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल हुई। इसको कैसे देखती हैं आप इस हवाले से कुछ इरशाद फरमाइएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं ये बताऊँ रमी का मतलब क्या है। अब क्योंकि यहाँ पर जो जिक्र हो रहा है वो रमी नहीं है जिसकी हम अभी बात कर रहे हैं। समहाउ कह सकते हैं लेकिन एग्जैक्टली वो चीज़ नहीं है। क्या है रमी का मतलब? रमी का मतलब है मारना। रमी का जो मतलब है ना इर्मी जैसे होता है, इर्मी होता है मतलब मारें मारो, ये चीज़ होता है, ये इसका मतलब है। अब जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब हिजरत फरमा रहे थे तो कुफार मक्का उनके घर के बाहर खड़े हो गए थे नऊज़ु बिल्लाह उनको कत्ल करने के लिए। वहाँ पर इस इरादे से वो लोग वहाँ पर खड़े हो गए तो अल्लाह ताला का हुक्म ये आया कि आप अपने हाथ में एक अपनी मुट्ठी में मिट्टी लें और उनकी आंखों में इस तरीके से डालें कि फिर वो लोग नहीं देख सकेंगे। और अल्लाह ताला के हुक्म से उन लोगों को ये हुआ कि वो लोग फिर नहीं देख सके। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत आराम से वहाँ से निकल गए। तो
آياتي نازل ہوئی تھی بسم اللہ الرحمن الرحیم وجعلنا من بین ایدیہم سدا ومن خلفہم سدا فاخشیناہم فہم لا یبصرون سورہ یاسین کی یہ آیت ہے کہ اس طریقے سے وہاں سے نکل گئے اور ان کے بیچ میں ایک ایسا سد آ گیا, ایک ایسا حاجز آ گیا کہ پھر انہوں نے ان کو دیکھا ہی نہیں اور اللہ کے حکم سے, اللہ کی مرضی سے وہ آرام سے وہاں سے نکل گئے. تو ایک یہ چیز آتی ہے. پھر ایک چیز ریلیٹ ہوتی ہے قصت بدر سے. جب بدر کا جنگ ہو رہی تھی تو ہم لوگوں کو سب کو یہ معلوم ہے کہ کفار کی جو تعداد تھی وہ بہت زیادہ تھی مسلمانوں کے مقابلے میں. 313 مسلمانوں کی تعداد تھی جو کہ ان کے مقابلے میں بہت زیادہ کم تھی. تو اللہ تعالیٰ کا حکم یہ آیا کہ اللہ تعالیٰ نے کہا کہ 3 کنکریاں اٹھائیں اور اس وہاں پہ کفار کی طرف ماریں, ایک ان کے دائیں طرف پھر بائیں طرف پھر ان کے سامنے کر کے اس طرح سے ماریں کہ کفار کو یہ لگے گا اس عمل کے بعد کہ ان کی تعداد بہت زیادہ ہے اور وہ پہلے سے ہی اس روب میں آ جائیں گے کہ مسلمانوں کی تعداد تو اتنی زیادہ ہے. تو پہلے ہی وہ مینٹلی اس چیز کو وہ کر چکے ہوں گے, سوچ چکے ہوں گے, پریشرائز ہو جائیں گے اس طرح سے. تو اس کی جو آیت آتی ہے اس کا ذکر ہے وما رمیت اذ رمیت ولكن اللہ رما, کہ اس کا ترجمہ یہ ہے کہ آپ نے نہیں پھینکا ہے بلکہ اللہ تعالیٰ نے پھینکا ہے اور یہ اللہ تعالیٰ کے حکم سے یہ ساری کی ساری چیزیں ہوئی ہیں. تو یہ اس چیز کو اس میں الیبریٹ کیا گیا ہے. رمی سبحان اللہ, بہت ہی پیارا انداز. رمزیہ صاحبہ, جس طرح سے رمی کے حوالے سے بات کی جا رہی ہے, رمی کا مقصد ہوتا ہے کہ شیطان کے بہکاوے کے خلاف جو رد عمل کیا جائے. تو جیسا کہ اس سے قبل بھی آپ نے ارشاد فرمایا, یعنی عام زندگی میں ہم اس کو کیسے دیکھتے ہیں زینب؟ رمی کا جو زہر عمل ہے اگر ہم زہر سے افعال حج میں سے دیکھتے ہیں تو دیکھو حج جو ہے وہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی یاد تازہ کراتا ہے, ان کے تذکرے کو تازہ کراتا ہے اور اس کے ساتھ ساتھ ہمارے باطن کی صفائی کا بھی ذریعہ بنتا ہے. اب حجاج اکرام جب حج سے واپس لوٹ رہے ہوتے ہیں اور اس یقین کے ساتھ لوٹ رہے ہوتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے اپنی رحمت سے ہمارے گناہوں کو معاف کر دیا ہوگا, تو اپنے دل میں وہ ایک عہد کرتے ہوئے آ رہے ہوتے ہیں کہ یا اللہ اب ساری زندگی تیری بڑائی تیری کبریائی کا تذکرہ کرتے ہوئے گزرے, اسی میں گزرے اور ہم اسی طرح شیطان مردود پہ سنگ زنی جو ہے وہ کرتے رہے. کیونکہ کتنے ہی لوگ رمی کرتے ہوئے یقیناً یہ سوچتے ہوں گے کہ ہماری زندگی کے کتنے حصوں پہ شیطان مسلط رہا, کہاں کہاں ہم نے اپنے اللہ رب العزت کی نافرمانیاں کی اور شیطان کے آگے مجبور ہوئے, لیکن اب یہ عہد کرنا ہے کہ میرے رب اب ایسا نہیں ہوگا, اب ہم اس کے شکنجے میں نہیں آئیں گے, اب ہم اس کو اپنے اوپر مسلط نہیں ہونے دیں گے. کیونکہ تم دیکھو رمی کرتے ہوئے جو دعا مانگی جا رہی ہوتی ہے, جو کلمات ادا کیے جا رہے ہوتے ہیں, اس کا مفہوم بھی کچھ یوں ہے کہ میرے رب جو تیرے دین کو مٹانے اور تیرا بول بالا نیچے کرنے کے لیے اٹھے گا تو میں اس کے مقابلے میں تیرا بول بالا کر دیں اور تیرا بول اونچا کرنے کے لیے یوں ہی لڑوں گا. تو یہاں پہ تو ہمیں یہ بات سمجھ میں آ جاتی ہے کہ یہ جو فیل ہے یہ انسان کی ساری زندگی کے لیے کافی ہے, اور یہ صرف وہی ہم نے جو پہلے بات کی کہ حج تک کے لیے نہیں ہے, بلکہ ہمیں تو شیطان کو اپنا دشمن ہمیشہ کے لیے سمجھنا ہے. کیونکہ دیکھو اولاد اور مال اللہ رب العزت نے فرمایا تمہاری آزمائش ہے. اب تم اس آزمائشوں میں پڑھ کے اکثر شیطان کے فتنوں کا شکار ہو جاتے ہو, کیونکہ شیطان فتنہ ہے. کبھی انسان سوچتا ہے کہ کوئی غلط کام کر لیتا ہے کہ میں اپنی اولاد کو کسی مقام تک پہنچا دوں, کبھی دنیا کی سوسائٹی کے اسٹیٹس سے وہ بہت زیادہ متاثر ہو جاتا ہے اور سوچتے کوئی غلط کام کر لوں, اپنا بھی کچھ بوجھتے دل میں برائی ہو جاتا ہے کہ مقام, کیونکہ کمزور ہے نا, کمزور ہے, بالکل آ جاتا ہے شیطان کے بہکاوے میں آ جاتے. تو اب یہاں پر انسان کی وہ آزمائش ہے کہ مجھے کس طریقے سے یہ جہاد کرنا ہے. کیونکہ دیکھو وہاں تو ہم شیطان کو کنکریاں مار کے آ گئے, اب جس طرح وہاں باہر کے شیطان کو کنکریاں ماری نا, اپنے باطن کا جو شیطان ہے نا, اپنے نفس کا, اس کو مارنا ہے, نفس امارہ کو مارنا ہے. کیونکہ نفس امارہ کو مارنا ہی سب سے بڑا جہاد ہے. اور حج کا جو اگر تم سوچو سبق ہے وہ بھی یہی ہے کہ نفس امارہ کو ختم کرو. اور شاعر نے, اور بلکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی جو حدیث ہے کہ تم محفل میں اپنی زبان اور تنہائی میں اپنے خیالات پر قابو رکھو, کیونکہ تنہائی میں شیطان سے بچنا بہت مشکل کام ہوتا ہے. آپ رمی کے دوران تو کسی بھی طریقے سے شیطان کو کنکریاں مار دیتے ہیں, لیکن جب آپ تنہا ہوتے ہیں نا تب اس کے شکنجے میں بہت آسانی کے ساتھ آ جاتے ہیں. تو اس لیے ہم کو چاہیے کہ ہم اپنے نفس امارہ کو جب ہم واپس آئیں تو اب اس کو مارنا ہے. کیونکہ بقول شاعر بڑا خوبصورت شعر ہے کہ ننگو از دہا او شیر و نر مارا تو کیا مارا,
बड़े मूजी को मारा, नफ्से अम्मारा को घर मारा। बेशक, तो बेशक, इसको मारना है। अच्छा, तन्हाई में अगर हम ये तसव्वुर कर लें ना, जब ये तसव्वुर हमारे दिल में कवी हो जाएगा कि हम इस वक्त तो तन्हाए लोग नहीं देख रहे, पर मेरा रब तो हमें देख रहा है, हमारा रब हमें देख रहा है और हर हर अमल पर हमारे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की नज़र यकीनन है, क्योंकि वो हमारे शहरक से भी ज़्यादा करीब है। जहां शाह साहिबा, आपसे मैं ये जानना चाहूँगी, बिलखसूस क्योंकि एक ख़वातीन की एक बहुत बड़ी तादाद हमारे इस प्रोग्राम को देखती है, तो दौरान रमी हमें किन चीज़ों की एहतियात बहुत ज़्यादा बरतनी चाहिए, बिलखसूस ख़वातीन के अतबार से इरशाद फरमाइएगा। बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। सबसे पहले तो ये कि जमारात का जो अमल है वो 3 दिन तक रहता है। सबसे पहले दिन जो होता है वो सिर्फ जमरतुल उकबा, एक ही शैतान को रमी करनी होती है। उसके बाद फिर तीनों, फिर दोनों दिन जो है वो 3 दिन को ही रमी करनी होती है। तो उसके मखसूस अवकात भी होते हैं कि इस वक्त से लेके इस वक्त तक आपने करनी है और इस तरीक़ेकार से करनी है। तो ख़वातीन के लिए सबसे ज़्यादा जो इम्पोर्टेंट चीज़ है वो ये है कि उनको ज़ाहिर है कि वहाँ पर इतना एक बड़ी भीड़ होती है, इतना रश होता है, तो सबसे ज्यादा तो जरूरी ये है कि आप ग्रुप्स में जाएं वहां पर, ताकि जो नामहरम, क्योंकि आप अल्लाह की इताअत के लिए जा रहे हैं, अल्लाह की फरमा बरदारी के लिए जा रहे हैं, तो एक चीज को फुलफिल करते हुए दूसरी चीज जो है वो नजरअंदाज नहीं होनी चाहिए। तो उससे जाहिर है कि आपको उसका बहुत शदीद ख्याल रखना है। तो ये है कि आप जो जितनी भी खवातीन है वो ज्यादातर ग्रुप्स में जाए, ताकि वो एक उनका ग्रुप रहेगा तो वो ऐसी सिक्योरिटी, एक इस तरीके से उनकी जो है ना वो हाजिज रहेगा उनके बीच में, कि वो उस तरह से वो धक्का में और उस तरह से वो नहीं होंगे। और कुछ ऐसे अवकात होते हैं जब आपको ये मालूम है या पता चल जाता है इर्द गिर्द के लोगों से भी कि ये अभी इस वक्त सभी के सब वहां पर मौजूद होंगे, सभी गए में होंगे, तो आप उस टाइम पर अपने खेमों में रहें और जब फिर मर्द हजरात कर आ जाएं तो फिर आप लोग किसी के साथ जो है वहां पर चले जाएं, फिर आप अपने अमल को कर लें। एक ये चीज है। अभी इसमें क्योंकि ये अल्लाह ताला की हम इसमें इताअत कर रहे हैं, वो मा खलक़तुल जिन्ना वल इंसा इल्ला लियअबुदून, तो अल्लाह ताला की इबादत को हर तरीके से मलहूज़े खातिर रखना चाहिए, हर तरीके से हर चीज का ख्याल रखना चाहिए। तो एक ये चीज होती है। एक और चीज ये कि जो जमारात है ये असल में वो शैतान नहीं है, असल में वो चीज नहीं है कि आप ये तसव्वुर करके वहां पर जमारात कर रहे हैं कि ये शैतान ही है, और फिर आप जो एक गलत तरीके कार से वहां पर हो रहा होता है, कुछ लोग तो बहुत गलत तरीके से उसको कर रहे होते हैं, तो वो चीज ना करें। आप अगर दूर भी हैं तो इस चीज को भी, ये भी एहतियात में शामिल हो जाता है कि अगर आप दूर भी हैं तो आप एक अंदाजे से कंकरी मार दें कि वो उसके दायरे में भी अगर चली जाती है तो वो आपका अमल पूरा हो जाएगा। ये जरूरी नहीं है कि आप अंदर ही जाने की कोशिश करें। कुछ ख्वातीन ऐसी होती हैं और ये हादसात भी वहां पर बहुत, और जमरात के मौके पर सबसे ज्यादा हादसात होते हैं, जो गिर जाता है वो उठ तक नहीं पाता वहां पर। तो ये कि आप ज्यादा अंदर जाने की कोशिश ना करें, अंदाजे से कर लें, इन चीजों का ख्याल रखें। जज़ाकअल्लाह, बहुत शुक्रिया। और बहुत अहम बात जहान शाह साहिबा ने बिलखसूस ख्वातीन के हवाले से बताई है, और इन पर अमल करेंगे तो यकीनन हमें फायदा होगा। और बहुत बहुत शुक्रिया हमें तमाम ही पैनल के जो शख्स मौजूद शख्सियात यहाँ तशरीफ़ फरमा हैं, आप सबकी आमद का बहुत शुक्रिया अदा करती हूँ कि आप तशरीफ़ लाए। और मेरी जानिब से, क्योंकि ये मेरे हवाले से आज का तालीमात हज के हवाले से आखिरी प्रोग्राम है इंशाल्लाह ताला, फिर हमारी बहुत ही प्यारी होस्ट सैरिश इसको कंटिन्यू करेंगे इंशाल्लाह ताला, तो मैं बस अल्लाह की बारगाह में यही दुआ करती हूँ कि दौरान गुफ्तगू अगर कहने में, बात करने में कोई गलती, कोई लफ्ज़िश हो गई तो परवरदिगार हमें माफ़ फरमाए। और बस यह बहुत दिल से ये दुआ है कि अल्लाह ताला हमें भी वहाँ पर जाकर तवाफ़ काबा करने वालों में शामिल फरमाए। तो अल्लाह के हुजूर यही आखिरी जो है मेरे इस प्रोग्राम में पेश करने का मकसद यही था कि ये दुआ भी मेरी इस प्रोग्राम के तवस्सुस से जो है पूरी हो जाए, कि मेरा बिगड़ा वक्त संवार दो, मेरा बिगड़ा वक्त संवार दो, मेरे आका मुझको नवाज दो, मेरा बिगड़ा वक्त संवार दो, मेरे आका मुझको नवाज दो, तेरी एक निगाह की बात है मेरी ज़िंदगी का सवाल है, तेरी एक निगाह की बात है मेरी ज़िंदगी का सवाल है। इख्तिताम करेंगे शगुफ्ता इमरान की कलाम से मेरी जानिब से, फी अमान अल्लाह। कहाँ कहाँ
सा